हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आप सभी का जोरदार स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों पहले तो सभी को इगास पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों चैनल के द्वारा आपको जो 31 अक्टूबर का आपने एग्जाम दिया था उसकी कट ऑफ प्रोवाइड कराई गई थी। शायद आप लोगों ने देख ली होगी। जिसने भी नहीं देखी होगी वीडियो के एंड में उसका लिंक आ जाएगा, आप लोग वहां से चेक कर लीजिएगा और बाकी चैनल पे जाके भी आप चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब एग्जाम हो गया है। अब हम बात करेंगे इसका जो टाइपिंग वाला है मैटर, क्योंकि अब आप लोग सबसे ज्यादा परेशान होते हैं कि इसमें किस। सबसे पहला तो मैं पॉइंट्स आपको बता देता हूं जो जो वीडियो में आज कवर होंगे। पहला पॉइंट होता है कि कौन कौन टाइपिंग के लिए सेलेक्ट होगा। ठीक है दोस्तों। दूसरा पॉइंट पे हम बात करेंगे कि जो टाइपिंग आपको करनी है, जो सीखनी है, कितने टाइम में आप सीख सकते हैं और क्या आपकी टैक्टिक्स होनी चाहिए, कितने टाइम में आप सीख जाएंगे। दूसरी टेक्निक ये हो गई। तीसरा मैं आपको बताऊंगा कि वहां प्रेफरेंस कब और कैसे वहां पे भरवाए जाएंगे। ठीक है। और चौथा पॉइंट ये होगा कि आप जो वहां पे रियल में आपको इमेज बताऊंगा कि वहां पर जब टाइपिंग होती है तो आपको कैसे टाइपिंग करनी चाहिए, क्या आपको वहां पर सब कुछ होता है। मैं आपको पूरा एनवायरमेंट जो होता है यहीं पर आपको बताऊंगा। ठीक है दोस्तों। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों अगर मैं यहां पर बात करूं कि कौन कौन टाइपिंग के लिए सेलेक्ट होगा, क्योंकि आप लोग बहुत कंफ्यूज हैं, क्योंकि इसमें मेन बात क्या है कि सीटें बहुत ज्यादा है, तो इसलिए ये कंफ्यूजन बना है कि कहां तक इसका जो जा सकता है। मेरिट तो देखो मैंने बता दी है, वो कट ऑफ के वीडियो में आपने शायद देख लिया होगा। जिसने नहीं देखा होगा वीडियो के एंड में आप लोग लिंक से चले जाना या इसके चैनल पे जाके आप चेक कर लेना। ठीक है दोस्तों। तो अब ये है कि कौन कौन उसमें सेलेक्ट हो सकता है सिर्फ टाइपिंग के लिए, क्योंकि ऐसा है कि अगर आप पास पूरा इसमें सिलेक्शन नहीं भी होता है कोई बात नहीं, लेकिन आप टाइपिंग दोगे तो उससे आपको एक वहां का जो एनवायरमेंट होता है वो पता चलेगा और आगे के लिए बहुत आपके लिए फायदा होगा। ठीक है। तो यहां पर हम सबसे पहले जो देखते हैं कि इसकी टाइपिंग होगी तो टाइपिंग में कौन कौन सेलेक्ट होगा। तो दोस्तों ये मैं आपको बताऊं, मैं आपको केवल एक जनरल का बताऊंगा कि जनरल कहां तक जा सकता है। तो जनरल का मैं आपको बताऊं कि 52 से 55 तक के बीच में इतना है कि जनरल करीबन जा सकता है। 52 से 55 के बीच में जो जनरल है उनको बुलाया जा सकता है टाइपिंग के लिए। ठीक है। सिलेक्शन का तो मैंने आपको बताया है कि कहां तक हो सकता है इसका सिलेक्शन, उस पर हमने बात करी है उस वीडियो में, आप लोग देख लेना। लेकिन जो टाइपिंग के लिए है वो करीबन 52 से 55 के बीच में जो लोग आ रहे हैं तो करीबन उन लोगों को वहां बुलाया जा सकता है टाइपिंग के लिए। और अगर मैं यहां पर बात करूं, अभी हाँ एक पॉइंट और था कि जो आप लोग कहते हैं कि जो नॉन टाइपिंग वाली पोस्ट हैं उसमें करीबन कितने तक में सेलेक्ट हो सकते हैं, तो उसकी भी हम यहां पर बात करेंगे। तो करीबन जनरल का मैंने बता दिया 52 से 55, और इसी हिसाब से आप लगा लीजिए कि जो बाकी पोस्टें हैं, क्योंकि जनरल में सबसे हाई होती है, तो बाकी में आप सोच सकते हैं कि करीबन कहां जाएगी। अब करते हैं सेकंड पॉइंट पे बात। तो सेकंड पॉइंट की अगर हम बात करें दोस्तों कि जो ये है नॉन टाइपिंग वाली सीट्स हैं, इनमें करीबन कितने में, क्योंकि आपको लग रहा है कि हम उसमें आएंगे क्लर्क वाले में आएंगे या नॉन टाइपिंग में। आपने नॉन टाइपिंग वाली देखी थी, मैंने पूरा जो कट ऑफ वाला वीडियो बनाया था उसमें सब खोला था। तो उसमें कई पोस्टें ऐसी है नॉन टाइपिंग वाली जो क्लर्क से नीचे है दोस्तों। वो 1900 ग्रेड पे की है और कुछ 2000 की है, और कुछ क्लर्क में भी 2800 ग्रेड पे की हुई है, कुछ ज्यादा की है। ठीक है दोस्तों। तो जो नॉन टाइपिंग वाली पोस्टें हैं मैं आपको केवल जनरल का आइडिया दूंगा और एक एससी का आइडिया दूंगा, क्योंकि ये ऊपर नीचे दोनों का चलता है। तो आप यहां से देख सकते हैं कि कहां तक मेरिट जा रही है। एक अंदाजा आपको बताऊंगा कि जो इसमें करीबन अगर आपके जनरल में आप हैं तो 68, अगर आप 68 प्लस है ना दोस्तों, तो करीबन आप मान के चलें कि नॉन टाइपिंग में आपका नंबर आएगा जरूर। ठीक है। 68 प्लस मैं आपको एक वो दे रहा हूं, जनरल आइडिया दे रहा हूं कि 66 से 67 से हो भी 67 68 से अगर आप ऊपर जा रहे हैं तो नॉन टाइपिंग में आपका आने के चांसेस बहुत ज्यादा ऊपर हैं। और अगर मैं एससी की बात करूं, एससी वर्ग की यहां पर, तो 62 से ऊपर, अगर आप 62 से ऊपर अगर आप जा रहे हैं तो नॉन टाइपिंग में आपका जो पोस्ट है उसमें आपका आने के बहुत ज्यादा चांसेस है। अभी ये दोस्तों इससे नीचे भी जा सकता है थोड़ा सा, क्योंकि ऊपर जाने का मैं इतना नहीं कहूंगा, ऊपर बहुत ज्यादा नहीं जाएगा, नीचे भी कुछ जा सकता है, 1-2 नंबर आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन करीबन अगर आप इसमें आ रहे हैं तो आपका चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं दोस्तों नॉन टाइपिंग वाले पोस्टों में जाने के लिए। ठीक है। अब बात करते हैं अपने अगले टॉपिक पर। चलिए आपके लिए मैं एक प्लस टॉपिक और ले आता हूं यहां पर, जो मैंने शुरू में नहीं बताया था, एक और प्लस मार देता हूं। तो यहां पे आपको ये अभी ये पता नहीं है कि कितने टाइम बाद यहां पर टाइपिंग होती है। जब आप जैसे आपका रिजल्ट आया था उसके बाद टाइपिंग टेस्ट कितने टाइम के बाद होगा एग्जाम रिजल्ट के बाद। तो दोस्तों ये मैं आपको बताता हूं कि करीबन आज अगर रिजल्ट आ गया तो उसके ज्यादा से ज्यादा 1 से 2 महीने के अंदर में, 1 से 2 महीने के अंदर में समझ लीजिए कि टाइपिंग टेस्ट वो लोग ऑर्गेनाइज कर देते हैं। ठीक है। तो टाइपिंग टेस्ट करीबन 1 से 2 महीने में हो जाएगा। तो आप लोग अभी
ये मान के चलो अभी नवंबर चल रहा है और इसका रिजल्ट आप कुछ भी कह लो, कोई कुछ भी बकते रहेगा, अपने चाहे किसी भी वजह से कहते रहेंगे, लेकिन इसका रिजल्ट मैं आपको बताऊं, इसका रिजल्ट इलेक्शन के बाद आएगा। जो इलेक्शन यहां पर निपट जाएंगे उसके बाद रिजल्ट इसका जारी होगा और उसकी हम कोशिश करेंगे और मैं आपको लगातार जानकारी देते रहूंगा आयोग से कि कब तक इसका रिजल्ट जारी हो रहा है। उसकी आप टेंशन मत लेना, मैं आपके साथ हूं, ठीक है। तो यह है कि जो रिजल्ट जारी होता है उसके 1 या 2 महीने के अंदर में, ज्यादा से ज्यादा 2 महीने के अंदर में टाइपिंग हो जाती है। तो आप आज से ये मान के चलो कम से कम आपके पास 5 से 6 महीने तो अभी हैं, 5 महीने आप मिनिमम मान के चलो कि जब आप टाइपिंग टेस्ट दोगे तो इतना टाइम आप लेके चलो, ठीक है। तब तक आप आराम से टाइपिंग कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके अगले टॉपिक पर। अगले टॉपिक में मैं बात करूं दोस्तों की टाइपिंग। अब टाइपिंग भैया आपने टेस्ट तो आने वाला है, लेकिन आपको मान लीजिए, मैं उनकी बात नहीं करूंगा जिनको टाइपिंग आती है या जो बहुत खतरनाक है टाइपिंग में, तो टाइपिंग में मैं उनकी बात करूंगा जिन्हें बिल्कुल टाइपिंग नहीं आती है। तो अब मैं उन्हें बताता हूं कि आप देखो टाइपिंग इतना टफ नहीं है आपके पास, मैंने अभी बता दिया 5 से 6 महीने आपके पास हैं। आप आराम से, अगर आप अभी नवंबर है, अगर आप अभी 15 तारीख से 20 तारीख से भी टाइपिंग शुरू करते हैं ना, तो आराम से ज्यादा मतलब यह है कि 1 महीने के अंदर में आप टाइपिंग सीख जाएंगे। और अगर ज्यादा भी समय लगता है तो 1 महीना 10 दिन 20 दिन, मतलब 40-50 दिन के अंदर, 40 दिन वैसे बहुत होता है। सीखने वाले तो आपको बताऊं 10 दिन में भी सीख जाते हैं, 1 हफ्ते में भी सीख जाते हैं। स्पीड जो है वो धीमे धीमे आती है दोस्तों, वो हर किसी की, वो तो स्पीड तो ऐसी चीज है नॉलेज की तरह, तो स्पीड तो धीमे धीमे आती रहती है। तो टाइपिंग आप ज्यादा से ज्यादा इसका आप लोड मत लीजिए, टाइपिंग आप आराम से शुरू कर दीजिए, लेकिन अभी से ही कर दीजिए क्योंकि कुछ पता नहीं होता रिजल्ट का, एग्जाम का। तो आप यह टाइपिंग तो अपने काम की चीज है, आप अभी से शुरू कर दो जितना जल्दी हो सके, और ज्यादा से ज्यादा महीने भर के अंदर में आप बढ़िया टाइपिंग करने लग जाएंगे। और उसके बाद जो स्पीड है वो आप बाकी के जो आपको 3-4 महीने मिल रहे हैं ना, उसमें आप स्पीड बना लो। और अब मैं बताता हूं इसमें कि जो आगे का हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कि जो एग्जाम हॉल में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वहां पर क्या होता है और कितनी स्पीड चाहिए होती है और स्पीड कैसे वहां पे बनती है, वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है दोस्तों। अब भैया यहां से हमारी स्टोरी शुरू होती है जब हमारा, मान लो हमने टाइपिंग सीख ली, अब हमें, लेकिन जब क्या होता है, मैं उनकी बात, मैंने पहले भी बताया, उनकी बात नहीं कर रहा हूं जो टाइपिंग में बिल्कुल खतरनाक है, फाड़ू हैं, उनकी बात नहीं कर रहा हूं। यहाँ पे जो लोग नए हैं और जो लोगों को इतनी टाइपिंग में स्पीड नहीं है, तो आप लोग क्या होता है, जिस दिन टाइपिंग टेस्ट आता है, बड़ा अंदर से ऐसा एक डर भी होता है कि यार मेरे नंबर तो अच्छे आ रहे हैं, करीबन मान लीजिए आप थोड़े से अगर बिल्कुल एच पे आ रहे हैं, मान लीजिए 50, 60, 61 ऐसे आ रहे हैं, आपको लगता है अगर मैं पता लगा टाइपिंग में ही फेल हो गया तो मेरा तो पूरा काम हो जाएगा। तो आप जब एग्जाम वहां टाइपिंग हॉल में जाते हैं तो पहले तो बड़ी धक धक हो रही होती है, आप लोग भी बहुत बार इधर उधर अपना प्रैक्टिस करते रहते हैं, जो भी आपका चलते रहता है सब अपना करते हैं। तो उसके बाद जब वहां टाइपिंग में बुलाते हैं तो अंदर बैठाते हैं टाइपिंग में, ठीक है। उसके बाद वहां पे आपको कई 2, 3, 4 जितने बार भी, अगर आप वो नहीं हो पा रहे हैं, मतलब आप कंफर्टेबल नहीं है, तो 5-5, 2-2, 3-3 मिनट के वहां पे आपको ट्रायल देते हैं। उन ट्रायलों में आप आराम से पहले प्रैक्टिस करते हैं कि कैसा आपकी टाइपिंग हो पाएगी नहीं हो पाएगी। तो आपको पूरा देते हैं कि आपको कंफर्टेबल करते हैं। पहले आपको पूरा कीबोर्ड दिखाया जाता है, आपको कंप्यूटर सेट दिखाया जाता है, और जिस सॉफ्टवेयर में हो रहा है वो सॉफ्टवेयर पूरा दिखाया जाता है। उसमें क्या होता है, आपके लेफ्ट या राइट किसी भी साइड में एक टेक्स्ट चल रहा होगा, टेक्स्ट उसमें आया होगा और उसी को आपको टाइप करना होता है, ठीक है दोस्तों। 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट होता है, तो आप लोग उसको देखते रहते हैं और इससे टाइप करते हैं। पहले आपको ट्रायल देते हैं और कम से कम 3 से 4 बार, और इतना तक देते हैं कि अगर कोई जो अभ्यर्थी हैं, बच्चे हैं, वो कहते हैं कि सर हमें अभी, मतलब मैं अभी ट्रायल और चाहता हूं, तो और दे देते हैं। वहां पे बहुत ज्यादा कोऑपरेट करते हैं, बहुत बढ़िया माहौल होता है। बस बच्चे उनसे डर जाते हैं, जैसे कुछ बच्चे होते हैं जो बड़े खतरनाक से दिख रहे होते हैं, और जब ट्रायल चलता है ना तो कुछ बच्चे तो ऐसा करते हैं कि बिल्कुल फटाफट, उनकी स्पीड बड़ी भयंकर होती है, तो वो लोग को देख के, लेकिन आपको उनसे बिल्कुल नहीं डरना है। मैं बताऊंगा बहुत आसानी से आप निकाल लोगे। आपने आराम से अगर 1-2 महीने में भी टाइपिंग मतलब करी हो तो आप आराम से निकाल लोगे। अब क्या होता है, वहां पे जो ट्रायल देते हैं, तो खासकर ट्रायलों में बहुत दिक्कत होती है, ये ज्यादातर के साथ होता है। मैंने भी जब पहली बार वाला मेरा जब एग्जाम ये क्लियर हुआ था, तो तब मैंने देखा था कि वहां पे टाइपिंग में जो ट्रायल होता है उसमें बहुत गलतियां होती हैं, तो वहां पे बड़ी डर लग जाती है कि आए को क्या होगा, लेकिन डरना कुछ नहीं है। और उसके बाद क्या होता है, जब आपके ट्रायल पूरे हो जाते हैं, फिर वो शुरू करते हैं टेस्ट। तो यहाँ पे टेस्ट शुरू होता है, टेस्ट होता है देखो 10 मिनट का। 10 मिनट का आप टेस्ट देते हो,
आराम से टेक्स्ट चल रहा है, लेफ्ट या राइट साइड में किसी भी साइड में आपका टेक्स्ट चल रहा होगा, आपको टाइप करना होता है। और इसमें सबसे बड़ी जो चीज है दोस्तों, सबसे बड़ी चीज है, जो टाइप करते हैं वो तो जानते होंगे, जो नहीं करते हैं वो भी जान जाएंगे, इसमें वहां पर बैक स्पेस, जो बैक स्पेस सबसे महत्वपूर्ण होता है, वो ऑप्शन मिलता है। ये शायद आपको किसी ने बताया हो या ना बताया हो, लेकिन या कईयों को तो पता होगा। तो क्या होता है कि वहां पर बैक स्पेस का ऑप्शन मिलता है, वो सबसे बड़ा एक टूल है। क्योंकि देखो बैक स्पेस से क्या हो जाता है कि आप जो आपने गलती करी, मान लो आपने कुछ भी लिखा और उसमें गलती हुई, तो आप वापस जाके उसे मिटा के फिर से लिख सकते हैं। नहीं तो क्या होता था, पहले से तो ये भी टाइपिंग होती थी कि बैक स्पेस का ऑप्शन नहीं मिलता था, तो वहां पे क्या होता था दोस्तों कि आप करते रहे तो इतनी गलतियां हो जाती थी कि पूरा आपकी स्पीड वैसी गिर जाती थी। तो अब क्या हो रहा है, देखो वहां पे बैक स्पेस का ऑप्शन मिलता है, तो बैक स्पेस दबा लो, आपने गलती करी। अब मैं आपको बताता हूं कि इसमें देखो स्पीड का और बाकी आपको कैसे वहां पे आप टाइप करना है, ठीक है। अब भैया यहाँ पे क्या होता है कि देखो 4000 की वो लोग स्पीड मांगते हैं, 4000 की स्पीड, और ये करीबन 14-15 की स्पीड आप मान लीजिए उतनी हो जाती है, 15-16 में स्पीड ये 4000 वाली आराम से आ जाती है। तो आपको क्या करना है, 10 मिनट का आपको टाइम मिल रहा है। इसमें कैसे आपको टाइपिंग करनी है, आपको देखो शुरू का, क्योंकि क्या होता है ना, कुछ भी हो, चाहे हम क्रिकेट खेलते हैं, आप में से ज्यादातर लोग खेलते होंगे, कुछ भी होता है ना, आते ही पहली बॉल से छक्का नहीं मारना चाहिए, हमेशा आउट हो जाते हैं। तो जैसे आप टाइपिंग में बैठो तो उसके बाद आप शुरुआत के कम से कम कोशिश करो कि शुरू का जो आपका 1 मिनट या 30 सेकंड या 1 या 2 मिनट भी आप आराम से ले सकते हो, 1.5 मिनट आप आराम से लिखो। जितना धीमे आप लिख सकते हो ना उतना धीमे लिखो, मत देखो दूसरे लोग ऐसे लिख रहे होंगे भड़ाभड़, बिल्कुल ऐसी टाइपिंग कर रहे होंगे, आवाज ही कट आ रही होगी, और लोग उन्हें देख के डर जाते हैं कि यार देखो वहां पे आपका कंपटीशन किसी से नहीं है। और मैंने तो पहले बताया कि कंपटीशन आदमी का खुद से होता है और किसी से नहीं होता है, ठीक है। तो आपको खुद में करना है। आप शुरुआत में इतने आराम से लिखो ना, मतलब शुरू के 1 मिनट 1.5 मिनट आप धीमे धीमे लिखो। उससे क्या होगा, आपकी गलतियां नहीं होंगी, कम गलतियां होंगी, बैक स्पेस तो मिल ही रहा है, और गलतियां कम होंगी तो क्या होगा, कॉन्फिडेंस बनेगा। और उसके बाद आप धीमे धीमे स्पीड बढ़ाओ। बहुत टाइम होता है, जो 10 मिनट का टाइम होता है, अगर आप उसमें ना, जैसे आपने देखा होगा ये पटवारी और इन सब में दौड़ होती है, कितनी 10-10 किलोमीटर की दौड़, 7 किलोमीटर की दौड़ कराते हैं। तो उसमें क्या होता है, अगर आदमी पैदल पैदल जाता भी रहे तो पहुंच जाता है टाइम में, 1 घंटे का टाइम मिलता है, आराम से पहुंच सकता है। लेकिन कुछ लोग क्या होते हैं, वो बेचारे सोचते हैं अरे मुझे यार पहुंचना है, और वो इतनी तेज दौड़ लगाते हैं शुरू में, कई लोग बेहोश हो जाते हैं, कई लोग तो इसमें मर भी जाते हैं और बहुत बुरी स्थिति हो जाती है, हॉस्पिटलाइज हो जाते हैं। तो इसलिए आपको बिल्कुल भी शुरुआत में तेजी नहीं दिखानी है, आप आराम से करो। आप शुरुआत का 1 से लेकर 1.5 मिनट याद रखना, जिस दिन टाइपिंग कर रहे होगे वहां पर मेरी बात याद रखना, 1.5 मिनट तक आप आराम से करना। जो टाइपिंग में नए हैं तो आराम से करो, उसके बाद आप धीमे धीमे स्पीड बनाओ। फिर आपको क्या, देखो बैक स्पेस तो मिल ही रहा है, आप वापिस आ सकते हो जहां पे गलती होती है। बढ़िया, एक भी गलती मत करना, इससे क्या होगा, गलती एक भी नहीं होगी, आपका माइनस कुछ भी नहीं होगा। और जो ये स्पीड है ना 14, 15, 16 की, ये 4000 की, ये ऐसे ही निकल के आई थी। मतलब आप उसके बाद भी आराम से करेंगे तो मतलब कितना भी धीमे आप कर लो, आपकी 4-4.5 की स्पीड मजे से निकल के आ जाएगी। कोई भी दिक्कत नहीं होती है ये स्पीड निकालने में। बस आप शुरुआत में थोड़ा आराम से करो, उसके बाद भी आप, ऐसा कुछ नहीं है कि आप बिल्कुल इतनी तेज करो। और देखो आप तो गूगल में कई ऐप हैं, आप तो जानते हैं कि गूगल में जाओ, अपना टाइपिंग टेस्ट भी देते रहो, आप सीख लो टाइपिंग, उसके बाद आप अपना टाइपिंग टेस्ट दो, देख लेना। लेकिन उन टेस्टों में ज्यादातर मैंने देखा है कि बैक स्पेस का ऑप्शन नहीं मिलता है, लेकिन वहां पे आपको मिलेगा। तो आप आराम से उनमें भी अपनी स्पीड चेक कर लीजिएगा, और यहां पर तो आपकी स्पीड आराम से निकल के आ जाएगी, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है इतनी स्पीड लाने में, ठीक है दोस्तों। और अब बात आती है, देखो प्रेफरेंस जो वहां पे भरवाते हैं या कैसे होता है। अब इसमें आगे को आप जानना चाहते हैं कि आपके कैसे सेलेक्ट होंगे अलग अलग, उसके लिए पहले भी आपने प्रेफरेंस भरा हुआ है। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि आप टाइपिंग वहां पे देते हो, घबराना, मैंने बताया घबराना नहीं है, आसानी से देना, मजे से, बिल्कुल मजे से स्पीड निकल के आ जाती है इतनी, बिल्कुल नए बंदे से भी, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, फिर जब आपका टेस्ट वहां पे क्लियर हो जाता है, फिर वो लोग एक फॉर्म वॉर्म लाते हैं, वो लगातार उनकी प्रोसेस चलती रहती है। एक तो आपको प्रिंट आउट ले लेते हैं, कितनी स्पीड आई, वहीं पर निकल के आता है दोस्तों, वहीं पर रिजल्ट निकल के आता है टाइपिंग का कि आपकी कितनी स्पीड निकली और आपने कितने एरर्स करे, वो सब कुछ वहीं पे फट से जनरेट हो जाता है, और वो देख लेते हैं, ठीक है, आपको समझ में आ जाता है कि भैया मैं भी पास हो गया हूं और कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या है कि फिर आपका वो भरवाते हैं वहां पर प्रेफरेंस। तो प्रेफरेंस का जो मामला होता है वहां पे वो आपको फिर कई प्रोसेसें चलती रहती हैं, 2-2, 3-3 बार वो फॉर्म देते रहते हैं, हो सकता है अंदर बुला लेते हैं कि आओ ये फॉर्म भर लो। प्रेफरेंस वहां पर वो सिलेक्ट करवाते हैं, जितनी भी पोस्टें होती हैं
उन पोस्टों के हिसाब से वो आपको एक नंबरिंग करने को कहते हैं कि पहले नंबर पे कौन, दूसरे पे कौन, तीसरी आपने जैसे ये रख ली, लेखपाल रख ली, कुछ भी रख ली, तो इस हिसाब से आपकी वो प्रेफरेंस वहां पे भरवा देते हैं। फिर जब रिजल्ट बनता है तो आपके नंबरों के हिसाब से, और ऐसा कुछ नहीं है वहां पे कि इसकी टाइपिंग स्पीड इतनी आई, क्योंकि उसके कोई ऐसे नंबर नहीं है। तो वो बस ये देखते हैं, वो आपको क्लियर करना है केवल, तो वहां पर आपकी उन्होंने देख लिया कि ये क्लियर हो गए। बाकी जो है फाइनल, वो आपकी जो मेरिट बनी है, जो आपकी कट ऑफ के नंबर हैं पेपर के, रिटन एग्जाम के, उससे आपकी फाइनल एक कट ऑफ बना देते हैं, और उसके बाद जो आपने प्रेफरेंस दी है उस हिसाब से आपकी पोस्टें आपको मिल जाती हैं। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे आपका पूरा जो ये एग्जाम है ये आपका क्लियर होता है। और देखो कोई भी ऐसे जिनके कम नंबर भी आ रहे हैं यार, वो परेशान मत होना, क्योंकि अगर आपके कम आ रहे हैं और आप सोच रहे हो यार क्या टाइपिंग दूं, लेकिन पता है इससे बहुत ज्यादा फायदा होता है आगे के लिए आपके, क्योंकि आज ये अच्छा नहीं हुआ तो क्या हुआ, कल को तो दूसरा अच्छा होगा ना। तो आप लोग उसके लिए भी दो, जिसके कम भी आ रहे हैं मैं कह रहा हूं, और बाकी जिनके अच्छे आए हैं वो तो बिल्कुल प्रैक्टिस करो। मैंने कट ऑफ तो बताई है, आप उसमें जाके चेक कर सकते हैं बिल्कुल। और मिलेंगे दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में। ओके, सभी को शुभकामनाएं हैं, इगास पर्व मनाइए, खुशियों से मनाइए, अपने घर में मनाइए। ओके, थैंक यू दोस्तों।